आवाज मत करो। यहाँ से लो, जाली में से बैठ के वीडियो ले रहे हैं। हाँ, ये हमारी साफ आ रही बाबा। ये हमारी किंग्स कॉलोनी है। असद साहब के महकमे में क्या बोलते हो, असद साहब के घर के दामन में ही है बाजू। हाँ, लोगों की हालत देखिए, कुर्सियों पे बच्चे को बिठा के लेकर जा रहे हैं। और ये देखो उम्र दराज लोग, एक बच्चा बम्बू थामे हुए सबको लेके चल रहा, घर खाली करने पे मजबूर हो रहे हैं मजबूर लोग। हो रहे हैं। उनका घर, गाड़ी की हालत आप देख सकते हैं। यहाँ पे बाजू की गाड़ी बताओ उनको जरा वीडियो में। ये गाड़ी देखिए आप, मुसलसल 10-12 दिन से गाड़ी डूबी हुई है। ये गाड़ी के अंदर पानी भरा हुआ है, शायद आप लोग देख पा रहे हैं। ये हमारा MIM को वोट देने का नतीजा है। ये हमारे मिसबाउद्दीन काउंसलर को यही पानी में जूता डुबा के मारना मुंह पे। वोट लिए बाद से देखे नहीं हम, वोट लिए बाद से अब तक नहीं देखे मिसबाउद्दीन साहब को। यही पानी में डूब के मरो बोलो। यहाँ से भी आप लोगों को आते हुए देख पा रहे हैं। ये लोग घर खाली कर रहे हैं। है पूरा गुजरे 6 दिनों से कंटिन्यू पानी कम नहीं हुआ। लोग खाएंगे कैसे, लोग कमाएंगे कैसा, जाएंगे कैसा, कुछ इसका हल निकालिए आप लोग। बेइंतहा परेशान है हम लोग। बोरिंगों में भी पूरा मोहरियों का पानी घुस गया पूरा। ना नहा सक रहे, ना पानी मुंह में ले सक रहे, कुछ भी नहीं। बच्चे बीमार हो रहे हैं पानी से। ये कोई मदद के लिए कोई हाथ आगे अभी तक कोई बढ़ाए नहीं। तो ये शास्त्रीपुरम किंग्स कॉलोनी के ये हाल है। किंग्स कॉलोनी कहीं को बोल रहे हैं यार, वो फकीर कॉलोनी बोलो, किंग्स कॉलोनी है ये। डेवलपमेंट के नाम पे पैसे लिए गए हमारे से। डेवलपमेंट कुछ भी नहीं है। डेवलपमेंट आप लोग देख सक रहे हैं कितने अच्छी तरीके से डेवलप हुई है कॉलोनी ये। यहाँ पानी में सांप तैर रहे हैं, लोग जाने आने के लिए डर रहे हैं। यहाँ पे मछली, सांप, मेंढक, तरह तरह के जानवर यहाँ पे पानी में तैरते हुए नजर आ रहे हैं ऊपर से। अभी ये वीडियो मैं 3rd फ्लोर से ले रहा हूँ क्योंकि फर्स्ट फ्लोर हमारा तकरीबन डूबा हुआ है। ये घर आप देख सक रहे हैं, ग्राउंड लेवल से 3 फीट ऊपर करके ये घर बनाए हुए हैं। अभी घर का काम रुका हुआ है पानी की वजह से। तो ये वीडियो जितना हो सका उतना शेयर करिए भाई। ये देखिए, जो गड़ा खोदे थे वो गड़ा आगे भी वैसी गड़ा। नाली खोदी गई थी 2 साल पहले, आज तक वो गड़ा भरा नहीं। वो गड़ा वैसी है, पानी बहने का बहरा। लोग मेनहोल काउंसलर सब पैसे अलॉट हुए सो खा के बैठ गए होंगे। असल मसला वो है। वो मेन होलों के कौन से ढक्कना खुले हैं पता नहीं। अब लोग पानी में तो जगह से गुजरने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ से कोई मेन होल में उतर गया तो कौन जिम्मेदार है इस चीजों का। हाँ इंशाल्लाह ये साल, अगले साल तकलीफ नहीं आएंगी बोल के लास्ट ईयर अहमद पाशा खादरी फोटोआं लिए आके जायजा लिए। अहमद पाशा खादरी भी उधर ही छो गए, उनके फोटोआं भी उधर ही छो गए। फिर ये पिछले साल से भी खतरनाक ज्यादा तकलीफ है। ये हमारी कॉलोनी फोटो कशी का माहौल बनी हुई है। बस पॉलिटिशियंस आ रहे हैं, खाली फोटोज लेके चले जा रहे हैं। अब कहाँ है? लास्ट ईयर आए थे, ये साल तो कोई भी भटक के भी अभी तक कोई नहीं है। क्यों? यहाँ पे पब्लिक परेशान है। वोटां लेते वक्त आते लोग। इंजीनियर है, अमेरिका से आए। अमेरिका के इंजीनियर है मिसबा साहब, अच्छी इंजीनियरिंग बता रही हैं यहाँ के अमेरिका की। यही पानी में धो के पी लेना है मिसबा साहब इंजीनियरिंग को।